अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है? प्यारे भी माशाल्लाह से आपके लिए ये ब्लैक बच्चे लेके आए हैं। बहुत ही खूबसूरत और उम्दा चीज़ है माशाल्लाह। ज़ात नस्ल क्वालिटी वाले बकरे हैं माशाल्लाह। एक एक माह इनकी एज है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आप दोस्तों को ऐसे ही शौक़ कराते रहेंगे। बाकी जानवर चेक करें माशाल्लाह, यकीन करें पता चलता है। भाई से क्या मांगते पकड़ने फाइनल छोटी सी गाल समझा रहा हूँ। 12,000 भाई इसकी डिमांड करता है। फिर भी रेट में थोड़ी बहुत कमी पेशी हो जाएगी। कोई भाई इंटरेस्टेड हो रब्ता कर सकता है इंशाल्लाह। लोकेशन डेरा गाजी खान कारगोवाल पाकिस्तान में है। जानवर आप सारे देख सकते हैं माशाल्लाह।